सिया राम में सब जग जानी, और करऊं प्रणाम जोरे जोग पानी। महेश वैद्य जी के चैनल में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। मेरे दोस्तों, आइए इस वीडियो के माध्यम से आपको मार्गदर्शन कराते हैं हम एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों द्वारा सफल इलाज। हमारे ग्रंथों में प्राचीन समय से आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों की बहुत बड़ी महत्वता रही है और अब भी है। तो अभी दीपावली के शुभ अवसर पर, दीपावली आने वाली है, सितंबर का महीना चल रहा है, तो हम चलते हैं सर्दी, खांसी, जुखाम, नज़ला। प्रायः बच्चों एवं बड़ों के लिए, माताएं एवं भाइयों के लिए, सभी को देखा जाता है। इससे आप घर बैठे सस्ता, अच्छा, सुगम, एक बेहतरीन, कम पैसा खर्चा करके आप अपने रोग को निरोग कर सकते हैं। और आइए इसी के माध्यम से हम आपको ज़्यादा समय न लेते हुए प्रमाण कराते हैं कि हम आपको क्या बतलाने जा रहे हैं। मेरे दोस्तों देखो, नासा रोग प्रतिसाय 500 मिलीग्राम चाव्य मूल चूर्ण में 500 मिलीग्राम सोंठ चूर्ण तथा 250 मिलीग्राम चित्रक का चूर्ण मिलाकर शहद के साथ खाने से प्रतिसाय, नज़ला तथा कास, खांसी में लाभ होता है। इसका दूसरा एक उपाय और है। पीपली, चाव, चित्रक, सोंठ तथा मिर्च को बराबर मात्रा में मिलाकर चूर्ण बना लें। 500 मिली चूर्ण में शहद मिलाकर खाने से प्रतिसाय में लाभ होता है। और मेरे दोस्तों, एक बात का विशेष ध्यान रखें, जो मिलीग्राम होता है वो 1 ग्राम में 1000 मिलीग्राम होता है। तो आप जिसमें जो दिया जा रहा है, इससे किसी से पूछ के सलाह लेके आप दवाई खाएं। फिर ये जो 500 मिलीग्राम है, इसका आप तोल अंदाज करके जानकारी लेकर ये औषधि बनाएं। तो इसी के साथ ही हम अपनी वाणी को विराम देते हैं और मेरी वाणी जनहित में जारी। धन्यवाद। इसी के साथ साथ हमारे चैनल के लिए आप लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करेंगे तो हमारा हौसला बुलंद होगा, अच्छी अच्छी बातें बताएंगे। और हमारी महेश वैद्य जी के चैनल से कोई भी वीडियो, अश्लील वीडियो नहीं होगी। आपके घर परिवार के लिए अच्छी वीडियो होगी, अच्छा मार्गदर्शन हेतु। जय हिंद, जय भारत।